एवरीवन, फिर से एक नए वीडियो आप सभी का स्वागत है। अभी जैसे मेरे पास देख सकते हैं पल्सर 125 E20 वाला मेरे पास आया हुआ है। और इसमें दिक्कत क्या हुआ है, इस न्यू बाइक में इंजन का साउंड अभी पूरा खराब हो चुका है। सबसे पहले किलोमीटर दिखाता हूँ, फिर आप लोग दिखा बाइक में प्रॉब्लम क्या हुआ। जैसे किलोमीटर आपको दिख सकते हैं 5000 किलोमीटर गाइस, मतलब 6000 के समथिंग गाड़ी चला हुआ देख सकते हैं। 5837 किलोमीटर गाड़ी चला हुआ देख सकते हैं। और गाड़ी में इंजन का साउंड सुनने किस तरह हुआ है। चलिए स्टार्ट करता हूँ, इसको इंजन का साउंड सुना था आप लोग। अभी स्टार्ट करता हूँ मैं इसको। चलिए मैं उसको न्यूट्रल में कर लिया। अभी स्पीकर साउंड सुन सकते पूरा मैं टिक का साउंड हमारा। इसका आप लोगों ने साउंड सुना किस तरह साउंड है भाई। इस बाइक सर्विस सेंटर का 2 बार आ चुका है। सर्विस सेंटर फर्स्ट सर्विस में भी ऑन था इस तरह, उन्होंने टाइफाइड वगैरह गेस्ट किया बट काम नहीं बना है। तो अभी मैं टाइफाइड सबसे चेक करूँगा, इसका नहीं हो सकता टाइम इंजन बदलेंगे। टाइफाइड का साउंड है या तो 100% टाइम इंजन का साउंड है, श्योर है इसमें। चलिए सबसे पहले हम लोग इसका क्या करेंगे, हम लोग उसका हेड कवर को ओपन करेंगे। इसके लिए हमें टैंक कवर पूरा ओपन करना पड़ेगा। देख सकते हैं इधर हम पूरा ओपन करना पड़ेगा। इसके बाद हम लोग उसका हेड का काम कर सकते हैं। तो उधर भी गाइस मेरा इंजन बन गया, ड्रीम का रेडी है, उसका लिवो का उसका फुल इंजन मैंने काम किया उसके अभी तक। तभी स्टार्ट कर मैंने छोड़ कर रखा। तो चलिए इसको मैं पूरा फटाफट निकालता हूँ सारा चीज़ को, फिर आप उसका दिखाता हूँ कि हम लोग का टाइफाइड कितना लूज है। सबसे पहले टाइफाइड कवर के खोलेंगे, इसका टाइफाइड चेक करेंगे। कंपनी के कस्टमर का टाइफाइड कंपनी में सेट किया गया बट साउंड सही नहीं हुआ। तो फिर मैं एक बार देख लूँगा टाइफाइड को, ताकि इतना नहीं 5000 किलोमीटर चलना टाइम इंजन खराब हो जाएगा। तो मतलब इतना मतलब न्यू बाइक है, E20 वाला बाइक है दोस्तों, न्यू बाइक है। 5000 का नहीं 5000 किलोमीटर चला हुआ है, साउंड बेकार हो चुका है। चलिए फटाफट टैंक वगैरह उतारते फिर आपसे मिलते हैं। देख सकते गाइस मैंने इस बाइक को पूरा ओपन कर लिया है। इसमें क्या दिक्कत हो ना, हम लोग का टाइम इंजन का इसका सही है। मुझे कैसे पता चला सही है, ये जो टेंशनर है इसमें डाल रहा हूँ टेंशनर, तो देख सकते हैं हम लोग का पूरा टेंशन अंदर नहीं जा रहा। हम लोग का जब भी यार टाइम इंजन खराब रहे तो टेंशन हम लोग का होता है पूरा गैस हम अंदर चल जाएगा, देख सकते हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है, इसमें टेंशन अंदर नहीं जा रहा है। इसका मतलब हम लोग का टाइम इंजन ओके है। इस बाइक में क्या चीज़ का दिक्कत हुआ, इसका वॉल का गाइड कट चुका है। आप लोगों को कंफर्म बता रहा हूँ, इसका वॉल का गाइड कट चुका है, इसलिए इतना साउंड कर रहा है। इसका टाइफाइड ओके है, सब कुछ ओके, तो पर भी साउंड आ रहा है। टाइम इंजन मैंने ओके देखा, सब कुछ सही जा रहा है। चलिए हेड खोलते फिर आप लोगों को देखा वॉल का गाइड कैसा है। इंजन को मुझे पूरा खोलना पड़ा, मतलब टाइफाइड सेट का काम नहीं बना था। टाइम इंजन में चेंज करा, टाइम नहीं काम नहीं बनता। इसमें क्या दिक्कत आ गया था, इस वजह से वॉल है ना, आप लोग को दिखा दे सबसे पहले। देख सकते हैं यहाँ का माथा देख सकते क्या हुआ, मतलब वॉल का गाइड गैस हम लोग का पूरा खत्म हो चुका है। साइड का आप लोग गाइड चेक कराता हूँ, इसको निकाल के गाइड चेक कराता हूँ आप लोगों ने। ये बल निकाल ऐसा गाइड चेक कर सकते हैं। गाइड गाइस पूरा हम लोग का छोटा वाला गाइड देख सकते हैं, पूरा पहले हो चुका गाइड। इसका गाइड पूरा खत्म है, किस तरह चल रहा है। इसलिए इसका साउंड गाइड का साउंड कर रहा था, वॉल भी खत्म हो गया। अभी हम लोग इसको हेड खोले जाएंगे, इसको लेद कर बना के फिट करके फिर आप लोग इसका फिटिंग का प्रोसेस दिखाएंगे किस तरह फुल फिटिंग करना चाहिए। इसलिए फटाफट हम लोग इसको लेद से बना कर लेकर फिर आपसे मिलते हैं। सो गाइस देख सकते हैं इसका मैंने हेड बना कर लेकर आ चुका लेद से। मैं दोनों नया वर्ल्ड में डाला है, साथ साथ हम लोग को गाइड गैज में चेंज कर ली। जैसे ओरिजिनल हम लोग को वेल में डाला है। इसकी मार्क का 360 रुपये से MRP है वेल का। तो अभी चलिए हम इसको फटाफट फिटिंग करते हैं। फिटिंग कर इससे हम टाइमिंग दिखाते हैं, टाइमिंग किस तरह करना है, फिर आप लोग को कवर करते हैं। फटाफट इसमें हेड सेंटर चढ़ा देते हैं, उसे टाइमिंग आप लोग को दिखाते हैं। सिंपल, इसको मतलब ज़्यादा टफ नहीं इसका फिटिंग करना, सिर्फ हम लॉक ला के फिटिंग करना। इसको हम टाइमिंग आप लोग होता है, टाइमिंग होता है तो इंपॉर्टेंट, टाइमिंग किस तरह से लगाना उसको मैं आप लोग को बताऊँगा। चलिए फटाफट हेड फिटिंग करते फिर आपसे मिलते हैं। अभी इसका चले हम सब टाइमिंग करना सीखते हैं। तो इस वीडियो में अलग से मतलब ये जो मतलब इंजन है, अलग इंजन है। वो इंजन का मैं फिटिंग कर दिया तो उसका मैं वीडियो नहीं शूट कर पाया था। इस अलग इंजन है, वो EV6 का है। तो इसका जो सेम टाइमिंग है, तो आप लोग को इसका टाइमिंग दिखाता हूँ, टाइमिंग किस तरह रखना है। इसमें गाइस आपको T और R देखने को मिलेगा। तो हमको T को रखना पूरा टॉप में, R रखना है नीचे। और इस कंडीशन में हम लोग का पिस्टन जो होता है वो टॉप में होना चाहिए, पिस्टन टॉप में होना चाहिए। इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, क्या है कि मैग्नेट में इसका जो होता है पहले जो गिलास दिया रहा था वो गिलास इसमें हटा दिया गया है। गिलास हटाने से क्या होता है कि हम लोग का अगर आप अगर पिस्टन टॉप में देखेंगे तो उसको हम लोग मैग्नेट पूरा खोलना पड़ेगा। तो मैग्नेट ना खोल के आप काम कीजिएगा, क्या कीजिएगा उसका प्लग के मतलब पेचकस डाल के पता कर पिस्टन बॉटम में ऊपर है, इस पिस्टन वाला टॉप में है। तो सबसे पहले टेंशनर हम लोग लूज़ कर लेंगे ताकि हम लोग का बिना स्पोर्ट खोले इजीली लग सके। तो चलिए सबसे पहले मैं इसका टेंशनर को लूज़ कर लूँगा और इसका लगाऊंगा। तो टेंशनर गाइस मेरा लूज कर ली। अब इसका टाइमिंग चेन को इजीली लगाएंगे, पिस्टन टॉप में है। अभी चलिए टी को हम लोग टॉप में रख के इस तरह से फिटिंग कर देंगे फटाफट। देखिए हम लोग टी मेरा अपना टॉप में रखा है और इस तरह से मतलब अदर पल्सर का भाई सेम टाइमिंग इस तरह है। और वॉशर को घाट से मिला कर लगाएंगे, फिर साइड में वॉशर नहीं आना चाहिए। इस तरह से देख सकते हैं इसका टाइमिंग गाइस परफेक्ट हो गया। तो चलिए इसका हेड कवर लगाते हैं, सारा चीज़ फिटिंग करते हैं, फिर इसका हम लोग स्टार्ट कर इसका साउंड वगैरह सुनाते हैं कि साउंड किस तरह आया है। फिर से अगर इसका टाइमिंग दोबारा देख सकते हैं, इसका मैं टी टॉप में रखा है और जो निशान आता है उसका मैं चेंबर के जस्ट सामने रखा है। इस तरह से मैंने इसका टाइमिंग किया है। तो टाइमिंग परफेक्ट मेरा बन चुका है। चलो फटाफट इसको हम स्टार्ट करते हैं, फिर आप इसका साउंड सुनाते हैं। तो गाइस मेरा गाड़ी पूरा हमने कंप्लीट कर दिया, इसका इंजन जो भी हेड और फिटिंग करके। तो आप लोग को टाइमिंग में इसके ऊपर दिख रहा हो, टाइमिंग में किस तरह के इसके ऊपर टाइमिंग दिख रहा होगा, टाइमिंग किस तरह रखना है। अभी चलिए इसका अभी स्टार्ट करके साउंड सुनाते हैं। साउंड अभी पहले ऐसा साउंड है या साउंड सही हो गया, इसको स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाते। तो इग्निशन ऑन करेंगे हम लोग।
देख सकते हैं पंप चालू हो गया है। अभी एक सिंगल सेल्फ में स्टार्ट हो जाएगा। सारा साउंड सुन सकते हैं। पहले जो भी साउंड था झरझर का सब साउंड खत्म हो चुका है। आप लोगों ने साउंड सुन लिया। सो गाइस, तो आप लोगों ने देखा कि पल्सर को गाइस मैं रनिंग किया और उसमें जो जो भी प्रॉब्लम था आप लोगों को सॉल्व करके दिखाया। तो उसमें ना न्यू बाइक था, मतलब 5-6 समथिंग चला हुआ था, मतलब वो हल्का गाड़ी गाइस खत्म हो चुका था। बाइक गाइस सर्विस सेंटर 2-4 बार गया था, बट उन लोगों ने घुमा दिया, मतलब लंबा खर्चा बताया था। हालांकि बाइक वारंटी में था, तो काम करके नहीं दिया कि मतलब 5,000 समथिंग खर्चा बताया था। मेरे पास आया तो मैं हेड का काम करके गाड़ी को रनिंग कर दिया। तो मतलब उसने काफ़ी सारा भाई काम किया था। उसने टाइम इंजन भी कंपनी ने ना डाला था, लेकिन टाइम इंजन डाल के काम नहीं बना था। तो इस तरह का अगर न्यू बाइक में टिक टिक का साउंड आता है तो वह जरूर से गाइड खोल के देख ले। न्यू बाइक में गैस बहुत ज़्यादा कंप्लेंट आता है गाइड का। मैंने काफ़ी सारे बाइक में प्रॉब्लम देखा है गाड़ी ख़राब होने का। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि डेली इन्फॉर्मेशन जानकारी मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ अच्छा जानेंगे। तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें।